तो जी हम देखो दूध लेने जा रहे थे और हमें ये माँ बेटे मिलते हैं, इन्हें हम रोज खाना खिला रहे हैं अभी। हाँ तो यहाँ आ गए। आओ चलो आपको खाना दें। आजा आजा आजा, चलो खाना मिलेगा भाई, आजा आजा आजा। हाँ आ जाओ भाई। एक इसमें से इसका भाई भी था, वो शायद यार अब दिखता नहीं, पता नहीं भाई। यहाँ इसको खाना दे दिया है, उसकी माँ भी खाना खा रही है। सिम्बा वहाँ से देख रहा है भाई। सिम्बा ये आपके न्यू फ्रेंड्स बन गए ना, चलो अंदर अब। एंड ये मुझे काफ़ी दिनों से मतलब मिलने लगी है। साथ में इसके एक बच्चा और, तो वो शायद अब नहीं रहा। बाकी इन दोनों को तो मैं खाना दे ही देता हूँ डेली।